हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ डॉक्टर मयूर डजनिया। अगर आपको लंबे समय से खांसी, बुखार और सांस लेने में तकलीफ हो रही है और रूटीन टेस्ट से आपका डायग्नोसिस नहीं हो पा रहा है तो आपको माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया हो सकता है, जो कि एक एटिपिकल बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है जो खास करके बच्चों में और 7 साल के ऊपर के बुजुर्गों में पाई जाती है। इसका निदान एक सिंपल से ब्लड टेस्ट माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया IgM एंटीबॉडी से होता है और यह टेस्ट सोरस लेबोरेटरीज में अवेलेबल है। इस टेस्ट से आपका जल्दी डायग्नोसिस हो सकता है और जल्दी ट्रीटमेंट भी स्टार्ट होने के कारण आपका रिकवरी भी जल्दी हो सकता है। तो इस बीमारी और इसके टेस्टिंग के लिए आप सोरस लेबोरेटरीज का संपर्क करें। थैंक यू।